अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह लिथियम बैटरी बलोची कंपनी की इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल, इलेक्ट्रिक स्कूटी और सोलर इन्वर्टर के लिए जो बैटरी अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल तजर्बा और एक्सपीरियंस के साथ पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी जा रही है। ये देखें आपके सामने बैटरी चेक हो रही है, टेस्ट हो रही है। ये एक पीस है, ठीक है। ये देखें 60 वोल्ट 23 एम्पेयर का है। ये दूसरा पीस है 60 वोल्ट 30 एम्पेयर का है, ठीक है। ये देखें बॉक्स के अंदर फिटिंग हो रही है, ठीक है। ये देखें ये मुख्तलिफ बंदों को जा रहे हैं डेली के माशाल्लाह 10-15 पीसेस जाते हैं डीलर को, डिस्ट्रीब्यूटर को और आम कस्टमर को। तो पूरे पाकिस्तान में ये माल जा रहा है, ये आप देखें, ठीक है। गारंटी कार्ड, चार्जर, वोल्ट मीटर, बॉक्स सारा कुछ साथ ही जाता है। ये देखें पैकिंग हो गया, ज़बरदस्त फिटिंग में है, देखें माशाल्लाह, ठीक है। तो ये अभी माल जा रहा है पूरे पाकिस्तान में। तो पूरे पाकिस्तान में जिस भाई को भी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल के लिए बैटरी, बॉक्स, चार्जर, गारंटी कार्ड, वोल्ट मीटर सारा कुछ चाहिए तो आप बलोची कंपनी से रब्ता करें, आपको बैटरी भेज देंगे। आप वीडियो में देख सकते हो माशाल्लाह, ठीक है। ये मुख्तलिफ बैटरियाँ जा रही है, ठीक है। इसी तरह ये 60 और 30 एम्पेयर की है। ये बॉक्स है जी, बॉक्स, गारंटी कार्ड, तो वोल्ट मीटर सारा कुछ पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी हो जाएगी। तो जिस भाई को चाहिए इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल, इलेक्ट्रिक स्कूटी के लिए तो आप रब्ता कर सकते हैं।